अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारा शौक है। यहाँ पर देख सकते हो आप, ये हमारे कबूतर खुले हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। आप हमें जल्दी जल्दी लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। भाई अपना वो कबूतर तो दिखा दो, गुलाटी वाला। भाई हमारे ये गुलाटी वाला कबूतर है, देख सकते हो। गुलाटी क्यों नहीं मार रहा भाई? इसे गुलाटी तो लगाओ इससे। भाई लगवा रहे हैं, ये देख सकते हैं। ये देखो भाई गुलाटी। ये रहा गाइस, हमारे अभी नए नए कबूतर है, अभी पनीर नहीं हुए ढंग से। देख आपको सकते हैं। जल्दी जल्दी ब्लॉग दिखाएंगे और नए नए कबूतर उड़ा के दिखाएंगे। और जो सामने जो चिड़ी मारे हैं, इनको वो क्या नाम है, ये उड़ा के चिड़ी दिखाएंगे हम। ओके, तो आज के लिए इतना ही। अस्सलाम।